सुशील पूर्ति में आप सबों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं सुशील कुमार पूर्ति आज आपके लिए कुछ किचन से संबंधित टिप्स और ट्रिक्स की बातों को लेकर के आया हूं। लेकिन इससे पहले आपसे यह गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कुछ भी कमेंट्स जरूर दें। तो आइए चलते हैं और जानें कि आज का किचन से संबंधित टिप्स और ट्रिप्स क्या है। टिप्स नंबर 1, सुबह उठते साथ ही लोगों को आजकल चाय की तलब होती है, लेकिन हेल्थ कॉन्शियस होने की वजह से बहुत सारे लोग ब्लैक टी अथवा ग्रीन टी पीना पसंद करते हैं। ठीक है, लेकिन ग्रीन टी या ब्लैक टी पीने के बाद में टी बैग को फेंके नहीं, बल्कि इस टी बैग को अच्छी तरह से धो करके उसे साफ करके दूसरे पानी में उसे उबालें और उस उबले हुए पानी को ठंडा होने दें। उसके बाद उस पानी को सिर के बालों में लगाएं। सिर के बालों में चमक आ जाएगी। और उसके बाद उस टी बैग को भी फेंके नहीं, बल्कि उस टी बैग से उसके चाय पत्ती को निकाल करके उसे घर के पौधों में लगाएं, या खाद का काम करेगा। टिप्स नंबर 2, दाल पकाने के पहले उसे 2-3 बार जरूर धो लें और उसके बाद कुछ देर उसे पानी में भिगो करके रखें। इससे दाल में जो भी केमिकल रहता है वह निकल जाएगा, दाल भी जल्दी पकेगा, स्वादिष्ट पकेगा और इससे गैस की भी बचत हो। टिप्स नंबर 3, चावल पकाते समय चावल के पानी में 1 चम्मच तेल डाल दें और आधा टुकड़ा नींबू का रस भी उसमें निचोड़ दें। ऐसा करने से चावल एक दूसरे से चिपकेंगे नहीं और खिले खिले भी रहेंगे। टिप्स नंबर 4, अंडा बॉईल करते समय उसमें 1 चुटकी नमक जरूर डाल दें। ऐसा करने से अंडे के छिलके आसानी से उतर जाएंगे। उसके बाद उन छिलकों को फेंके नहीं, बल्कि इनको चूर चूर करके अपने किचन गार्डन में जरूर डाल दें। ऐसा करने से ये आपके पौधों के लिए खाद का काम करेगा। टिप्स नंबर 5, अंडे का आमलेट बनाते समय इसमें 1 टेबल स्पून दूध जरूर डाल दें। ऐसा करने से आपका अंडा का आमलेट बहुत ही सॉफ्ट बनेगा और आकार में भी बड़ा बनेगा। टिप्स नंबर 6, सब्जियां पकाते समय कभी भी नमक उसमें पहले मत डालें, क्योंकि कुछ सब्जियां पानी रिलीज करती हैं और पकने पर थोड़ी हो जाती है, अतः नमक बाद में ही डालें। आज के लिए बस इतना ही। अगर इस संबंध में आपका कोई सुझाव हो तो कमेंट्स जरूर करेंगे। चैनल देखने के लिए आपका बहुत बहुत